الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين وقال تعالى ألف لام ميم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتن الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. محترم حاضرین، ایک لمبا عرصہ اور وقفہ گزر گیا کہ ہم لوگ شیخ عبدالرزاق البدر حفظہ اللہ کی کتاب کلمہ توحید لا الہ الا اللہ کے فضائل، معنی، شرائط اور نواقص پر درس پڑھ رہے تھے. درس کے حوالے سے اس سلسلے میں کئی ہفتوں، کئی مہینوں کے دروس میں فضائل لا الہ الا اللہ کا بیان ہوا، اسی طریقے سے اس کے معنی اور مفہوم کا ذکر ہوا، اور ہم لوگ شرائط لا الہ الا اللہ کے بحث میں داخل ہوئے تھے. میں آگے بات بڑھاؤں اس سے پہلے گزارش کروں گا کہ قریب آ جائیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو ایک مرتبہ اسی طرح درس دیتے ہوئے جب دیکھا کہ دور دور بیٹھے ہیں تو قریب بلا لیا کہ آپ دو ایک انضمام، انہیں مل جل کر بیٹھیں، اس میں برکت ہوتی ہے. تو میں عرض کر رہا تھا کہ شرائط لا الہ الا اللہ، جب ہم نے اس گفتگو کا آغاز کیا تھا تو میں نے بیان کیا تھا بڑی وضاحت کے ساتھ کہ اگر ایک آدمی لا الہ الا اللہ کہہ رہا ہے تو صرف زبان سے اس کا کہہ لینا کافی نہیں ہے. ہاں، معنی بھی ترجمے کی حد تک اگر جان لے رہا ہے اتنا کافی نہیں ہے، بلکہ اس کا ایسا علم جو اس لا الہ الا اللہ کا مدلول ہے، اس کا مقصود ہے، وہ معلوم ہونا چاہیے. اسی طریقے سے اس کی اور بھی کچھ شرائط ہیں. ہاں، اہل علم نے سات، یہاں شیخ نے سات شرطوں کا ذکر کیا، سات کے علاوہ بعض علماء نے آٹھ شرطوں کا ذکر کیا. یہ شرطیں جو ہے یہ انسان کی، کسی عالم کی اپنے ذہن سے نکالی ہوئی، بنائی ہوئی شرطیں نہیں ہیں، بلکہ قرآن کی آیتوں اور اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح ثابت شدہ حدیثوں سے بالکل صاف اور واضح چمکتی ہوئی نظر آتی ہیں. اس کا واضح مطلب یہ ہے کہ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کے جناب میں ہم اپنے آپ کو مسلمان کہہ رہے ہیں، اسلام کا اور ایمان کا سب سے پہلا رکن، سب سے پہلی بنیاد جو ہے وہ شہادتین ہیں، یعنی لا الہ الا اللہ اور محمد رسول اللہ، یہ دو گواہیوں کو اختیار کرنا. اب ان گواہیوں کو ہم نے زبان سے کہا، کیا کافی ہو گیا؟ نہیں. اس کے لیے یہ شرطیں جو ہم پڑھ رہے ہیں ان کا ہونا لازمی ہے. میں نے خطبہ جمعہ میں اشارہ کیا کہ آپ اگر عرب دنیا بطور خاص سعودی عرب میں جائیں تو وہاں ان دروس کو تاثیل کے طور پر، یعنی اسلام کی بنیادی سبق جو ہمارے بچوں اور ہم ان کے زندگی میں جڑ اور بنیاد کا کام کریں، اس طور پر لوگوں کو پڑھایا جاتا ہے. یہ چھوٹے چھوٹے بچے جو یہاں نظر آ رہے ہیں، سب سے چھوٹے، ان کو آپ وہاں دیکھیں گے کہ آپ ان سے پوچھیں گے کہ شرائط لا الہ الا اللہ کیا ہے تو وہ دھڑا دھڑ گنائے گا، آپ کے سامنے پیش کر دے گا، اور اس کے بعد جو ہے وہ نہ صرف یہ کہ وہ سنائے گا بلکہ اگر آپ اس میں سے کسی چیز کی دلیل پوچھیں گے تو وہ بھی بیان کرے گا کہ اس پر وہ اہتمام کرتے ہیں. میں یہ تمہیدی طور سے یہ بیان کر رہا ہوں کہ وہاں اس کی اہمیت کا احساس، ضرورت محسوس کی جاتی ہے، لہذا نہ صرف یہ کہ وہ خود پڑھتے پڑھاتے ہیں بلکہ اپنے بچوں کو بڑی توجہ سے حفظ کراتے ہیں. اور میرے بھائیوں، ہندوستان کا جو موجودہ ماحول ہے اور عالم اسلام میں مسلمانوں میں دین سے دوری، قرآن و سنت کے علم سے دوری اور صحیح عقیدے سے دوری کا جو ماحول پایا جاتا ہے، اسی کا نتیجہ ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سارے مسلمان، نئی نسل کے نوجوان آسانی سے کسی بھی فتنے کا شکار ہو جاتے ہیں، شبہات اور شہوات میں مبتلا ہو کر اپنا عقیدہ خراب کر لیتے ہیں، دین بگاڑ لیتے ہیں، اور ایسا سمجھتے ہیں کہ ہم اسلام کی خدمت کر رہے ہیں. آج ہمارے یہاں اسلام کے نام پر بہت ساری ایسے افکار، فکر اور تنظیمیں کام کر رہی ہیں یا افکار مشہور ہیں، جس کو اگر آپ تھوڑا سا تحقیق کر کے مطالعہ کریں گے تو معلوم ہوگا کہ قرآن و حدیث کی بنیادی تعلیمات سے کئی جگہ ان کی فکر میں ٹکراؤ ہے. ان کے جو پیشوا ہیں ان کا اسلام وہ پورا پورا ویسا نہیں ہے جیسا اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کا تھا.
और आप और हम ये भी जानते हैं कि जन्नत में जाने वाला गुरोह जो होगा मुसलमानों में, वही होगा जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा के तरीक़े पर अमल करने वाला हो। अब सहाबा और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीक़ा अकीदे में भी, इबादात में भी, मामलात में भी, सारी ज़िंदगी के सारे मामलात में वो उसी मनहज, उसी तरीक़े और अकीदे को इख्तियार करने वाला हो जो आपका और आपके सहाबा का था। बिल्कुल साफ साफ तालीम है ये कुरान और हदीस की, और मुसलमानों में हर तबके और मसलक के लोग ये हदीसें और ये बातें जानते हैं। फिर भी हम देखते हैं कि कितनी अजीब व गरीब बात है, इस बात के मालूम होने के बावजूद बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा के तरीक़े से हटे हुए हैं और अपने आप को मुसलमान कहते हैं, मेहनत कर रहे हैं, दावत तबलीग का काम करते हैं, उनकी तंजीमें हैं, उनका मसलक है, हाँ उनके यहाँ बड़े बड़े उलमा पाए जाते हैं, हाँ बहुत से लोग इस्लाम की खिदमत के नाम पर बड़ी बड़ी कुर्बानियाँ देते हैं, बज़ाहिर पैसा खर्च करते हैं, वक्त लगाते हैं, सलाहियतें लगाते हैं, लेकिन उनको सही दीन का इल्म नहीं है। वो मुतमईन हैं कि हमारे बुजुर्गान, हमारे माहौल में जो उलमा, जो मशाइख, जो इर्द गिर्द के दानिशवरान इस्लाम के नाम पर जो तालीमात बता रहे हैं, बस बिल्कुल वही हक है, सच है, और 100% उसी को हमें कबूल करना चाहिए। उसके अलावा अगर कोई दूसरा कोई बात कह रहा है तो उसको मानना तो दूर की बात है, सुनने के लिए भी तैयार नहीं है। जबकि कुरान और हदीस एक बात ये भी हमको साफ साफ बताती है कि हमको अगर दीन हक चाहिए तो ये वही दीन है जो अल्लाह ताला ने आसमान से उतारा, अल्लाह की किताब और रसूल की सुन्नत की शक्ल में मौजूद है, और उसको न सिर्फ ये कि ये दो सूरतें, उसको जिस तरह से सहाबाए कराम ने माना उस तरह से हमें मानना चाहिए। और ये जो बात मैं कह रहा हूँ माना अलैहि व असहाबिही वाली हदीस, जो अभी जिसका मैंने मफहूम बताया कि सहाबा और अल्लाह के रसूल का तरीक़ा, और कुरान की बहुत सी आयतें वमन युशाक़िक़ रसूल मिन बाद मा तबय्यना लहुल हुदा वयत्तबि गैर सबीलिल मोमिनीन, और ऐसी और भी आयतों से ये मालूम होता है कि अगर कोई शख्स नबी की मुखालफत करता है, सहाबा के तरीके से हटता है, तो अल्लाह ताला कह रहा है कि हम उसे जहन्नम तक पहुँचा देंगे। कितनी संगीन शदीद बात है, लेकिन जितनी अहमियत की बात है, और हमारी ज़िंदगी इस बुनियाद पर सही या गलत रास्ते पर जाती है। मुसलमानों की अक्सरियत आज के माहौल में हम देखें कि लोग इससे गाफिल हैं। कितने मुसलमान, नबी ﷺ ने फरमाया 72-73 में से 72 जहन्नम में जाएंगे, इसका सीधा मतलब क्या हुआ कि ये 72 तबके वो हैं जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके से हट जाएंगे। हाँ ये अगर आप थोड़ा सा गौर करें तो इंतहाई हैरत की बात लगती है। कैसे हैरत की बात कि एक तरफ सारे मुसलमान ये जानते हैं, कहते हैं कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दीन की बुनियाद है, ये मानते हैं, कहते हैं, और इसके फजाइल बयान करके दिन और रात में कई कई मरतबा, कई कई सौ मरतबा ये पढ़ते भी हैं। लेकिन हैरत अंगेज़ बात होती है कि इसके माना और मफहूम को, इसकी शर्तों को जो कुरान और हदीस ने बयान किया, समझते नहीं हैं, जानते नहीं हैं, और जानने के बाद आँखें बंद कर लेते हैं। बहुत बड़ी महरूमी है, यानी ऐसा मान लेना चाहिए कि आदमी नदी में है, नदी में डुबकी लगा सकता है, लेकिन प्यासा मर रहा है। ये ऐसा ही है, वो अरबी का एक शेर है कि कल ईर फिल बैदाए हाँ यक्तलोह जमा वलमा ओ फोका जहूर है महमूलू, के आज मुसलमानों की मिसाल ऐसी है उस ऊँट की तरह के रेगिस्तान में वो भागा भागा फिर रहा है, भटक रहा है और प्यास से मर जा रहा है, जबकि पानी उसकी पीठ पर लदा हुआ है, पीठ पर पानी है लेकिन प्यासा मर रहा है। हमारे तो मुंह के पास पानी है। ये कुरान और हदीस हम नमाजों में पढ़ते हैं, कुरान की आयतें तिलावत करते हैं, लेकिन जो पढ़ते हैं मानते नहीं हैं। हर नमाज की हर रकत में दुआ करते हैं इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लदीना अनअमत अलैहिम, लेकिन सिरात मुस्तकीम क्या है? दुआ तो मांग रहे हैं, उसे जानने की कोशिश नहीं करते, अपने बच्चों को समझाते नहीं। जब हम खुद नहीं सीखते हैं तो बच्चों को क्या बताएंगे? मेरे भाइयों, ये जो हम पढ़ रहे हैं ना, ये हमारी ज़िंदगी की सबसे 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 अहम चीज़ है। इसको जाने माने बगैर ना दुनिया में हमारा गुजारा कामयाबी से होगा, ना आखिरत में कामयाब हो सकते हैं। इससे ज़्यादा अहम कोई दूसरा काम है ही नहीं, इससे ज़्यादा फ़ायदेमंद कोई चीज़ है ही नहीं। कौन सी चीज़? कलमा, जिसके लिए हमने शुरू में पढ़ा फजीलत में, अल्लाह ने जन्नत और जहन्नम इसी की बुनियाद पर बनाई। इंसान और जिनको पैदा करने का मकसद यही है कि ला इलाहा इल्लल्लाह को माने, जो इसके खिलाफ जाएगा वो जहन्नम में जाएगा। तमाम अंबिया की दावत की बुनियाद यही है, किताब की बुनियाद कुरान जो उतारा अल्लाह ने उसकी बुनियाद यही है।
इसकी कितनी फजीलतें हैं हमने शुरू में पढ़ा, मैं उसको दोहरा रहा, सिर्फ थोड़ा सा दर्स आगे बढ़ाने के लिए मैं ये इसकी अहमियत को ताज़ा कर रहा हूँ दिमाग में। और ये भी साथ में अफसोसनाक पहलू कि मुसलमानों में बड़ी अक्सरियत ऐसी है जो दीन की इस बुनियाद को, सारे लोग जानते हैं कि दीन में ये जड़ और बुनियाद है कलमा तौहीद, अल्लाह के रसूल की रसालत का इकरार, हाँ, लेकिन इसी बुनियाद के ताल्लुक से लोग जहालतों का शिकार हैं, इन्हराफात का शिकार हैं। एक तरफ ज़बान से ला इलाहा इल्लल्लाह कहते हैं और दूसरी तरफ ला इलाहा इल्लल्लाह के ख़िलाफ़ जाते हैं, ऐसे काम करते हैं, ऐसे अकीदे इख्तियार करते हैं कि उनका ला इलाहा इल्लल्लाह बेमतलब हो जाता है, अल्लाह के यहाँ उसकी कोई हैसियत नहीं रह जाती। लिहाजा अगर आप और हम चाहते हैं कि अल्लाह के यहाँ हमारा ला इलाहा इल्लल्लाह मकबूल हो, काबिल कबूल हो, हम उसकी बुनियाद पर अल्लाह के यहाँ मुसलमान हों और जन्नत में जाने के लायक हों, तो ज़रूरी है कि इसका माना समझें, इसके इसकी शर्तों को जानें और ये भी जानें कि कौन सी चीज़ें हैं जिसके करने से या इख्तियार करने से ला इलाहा इल्लल्लाह टूट जाता है, जिसको नवाकिज़े इस्लाम ईमान कहते हैं, ईमान को तोड़ देने वाली शरायत के बाद हम वो भी पढ़ेंगे इंशाल्लाह। तो उस सिलसिले में कि ला इलाहा इल्लल्लाह आपका अल्लाह के यहाँ मकबूल हो, आपके कहने के साथ कुछ शर्तों का होना ज़रूरी है। और फिर से मैं दोहराऊं कि ये शर्तें किसी इंसान के, किसी आलिम के जहनों दिमाग से निकली हुई चीज़ नहीं है, बल्कि ये कुरान और हदीस में मौजूद है जो हम पढ़ रहे हैं। दो शर्तें हमने इससे पहले के दर्स में पढ़ी। पहली शर्त यह है कि बंदे को ला इलाहा इल्लल्लाह का इल्म हो। इल्म कैसा? और हैरत की बात, मालेगांव में हर जुमेरात को मेरा दर्स चल रहा है, दो किताबें हो चुकी हैं अभी, तीसरी अद्दुरुसुल मुहिम्मा शेख इब्न बाज़ रहमहुल्लाह की किताब और उसकी शरह जारी है। कल के दर्स में, कल जुमेरात का जो दर्स हुआ उसमें यही ला इलाहा इल्लल्लाह की शर्तों की बहस शुरू हुई है, और कल के दर्स में मैं एक शर्त बयान कर पाया हूँ। जैताना में आपके यहाँ इस दर्स में, इससे पहले कई महीना पहले जो मेरा दर्स हुआ था उसमें दो शर्तें बयान हुई थी। पहली शर्त इल्म, यानी ला इलाहा इल्लल्लाह का क्या मदलूल है ये हमको मालूम होना चाहिए। और क्या है उसका मदलूल? कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं है। जब हमने कहा, इसका मतलब ये यकीन हो, ये इल्म हो, मदलूल हो कि इबादत के लायक अल्लाह के अलावा कोई दूसरा है ही नहीं। और अल्लाह के अलावा जिन जिन लोगों की पूजा परस्तिश दुनिया में की जाती है, वो पेड़ पौधे हों, नबातात हों, जमादात हों, देवी देवता हों, औलिया और सालहीन हों, अम्बिया हों, फरिश्ते हों, कोई भी हो, हम ये कहें कि कोई भी इबादत के लायक, जो इबादत के काम हैं जाहिर में, बातिन में, ज़बान से, दिल से, अमल से जिन इबादत के कामों को किया जाता है, उनमें से कोई भी अमल राई के दाने के बराबर भी जो हम अल्लाह के लिए करते हैं, किसी दूसरे के लिए नहीं करेंगे, किसी दूसरे के लिए नहीं मानेंगे। ये है ला इलाहा इल्लल्लाह का माना, और इसका ये इल्म होना ज़रूरी है। इसकी दलीलें भी हमने पढ़ी थी। कुरान में अल्लाह ने कहा फ़ालम अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लाह वस्तग़फिर लिज़म्बिक, हाँ, जान लो, इल्म हासिल करो कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं है, और अपने गुनाह की मगफ़रत तलब करो। ये मैं याद दिला रहा हूँ, हो चुका है ये दर्स। इसी तरह एक हदीस में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, मन माता वहुवा यालमो अल्लाहु ला इलाहा इल्लाहु दखल अल जन्ना, जो मरे उसके मरने की ये हालत हो कि उसको इस बात का इल्म हो। देखिए यहाँ हदीस में है इल्म होना, बाज़ हदीसों में है कि जो ला इलाहा इल्लल्लाह कहे जन्नत में दाखिल हो जाए। तो हमारे यहाँ कुछ लोग गलत फहमी का शिकार हो के ला इलाहा इल्लल्लाह कह लेना काफ़ी है। मैंने कल मालेगांव में बयान किया कि एक तो ये कि ला इलाहा इल्लल्लाह का कोई माना जानता नहीं है, एक ये जो आज बहुत सारे मुसलमान कहलाने वाले में ये खामी पाई जाती है कि वो ला इलाहा इल्लल्लाह कहते हैं और ऐसा समझते भी हैं कि हम उसका माना जानते हैं, ऐसा समझते हैं लेकिन समझते नहीं, माना समझते नहीं लेकिन उनको ऐसा लगता है कि हम समझ रहे हैं। और मैं बार बार अभी पिछले कई दुरूस तकरीर खुतबों में कह रहा हूँ, जिस पर कुछ लोगों को बहुत बुरा लगता है, लेकिन अल्लाह गवाह है कि ये पूरी ज़िम्मेदारी के एहसास के साथ मैं कह रहा हूँ कि बहुत सारी जमातों के बड़े बड़े किताबें लिखने वाले, तफसीर लिखने वाले, हाँ, जिनको लोग आलिम समझ के उनके पीछे चल रहे हैं, उनकी फ़िक्र की पैरवी कर रहे हैं, उनके यहाँ आप पढ़ेंगे तो ला इलाहा इल्लल्लाह की तफसीर माना गलत बयान किया है उन्होंने। और जब उन्होंने गलत बयान किया है तो उनके मानने वाले भी वही चीज़ मानेंगे जो उनके पेशवा बयान कर रहे हैं। ये मैं हवाई बात नहीं कह रहा हूँ अल्लाह के घर में, और ये आज पहली बार नहीं कह रहा हूँ, अभी इस दरमियान दसियों बार मैंने तकरीरों में कहा है। और इसीलिए कहा है
कि लोग किसी की मोहब्बत में किसी को बड़ा मानकर अंधे हो जाते हैं। अब मैंने अगर नाम लिया तो लोगों को बुरा लगता है, लेकिन नाम ना लिए तो मालूम नहीं पड़ता। तो अल्लाह के पास मुजरिम बनने से बेहतर है कि लोगों को थोड़ी देर के लिए अगर नाराज़ होते हैं तो ये कबूल कर लिया जाए। आप देखें सैयद कुतुब शहीद, शहीद बोला जाता है उनको फ़ी ज़िलालिल कुरान में। उनके यहाँ देखिए ला इलाहा इल्लल्लाह या तौहीद की तफसीर क्या करते हैं मौलाना अबुल आला मौदूदी साहब, जमात इस्लामी के बानी, और एक बड़ा तबका उनके पीछे उनके अफकार को कबूल करके चल रहा है, उनके लिटरेचर और तहरीरों को जो है फैलाता है, कुरान हदीस की तहरीरों से ज़्यादा ऐसे लिटरेचर को फैलाया जाता है। फिर उसके अलावा उनके हम मशरब और भी बहुत से लोग हैं, उनके यहाँ ला इलाहा इल्लल्लाह का माना अधूरा बयान किया जाता है। अधूरा भी है तो पूरा पूरा सही नहीं हुआ, बल्कि कुल अल्लाह वहद की तफसीर अगर सैयद कुतुब की आप पढ़ें तो वहाँ वहदतुल वजूद का अकीदा मिलेगा, यानी जो सूफियों का अकीदा है, गुमराह सूफियों का, कि हर चीज़ में कायनात की हर चीज़ में अल्लाह है, ऐसा मानते हैं। पेड़ पौधा, नबातात, जमादात, कुत्ते बिल्ली सूअर में, हर चीज़ में अल्लाह है। ये बहुत बड़ा, सबसे बड़ा कुफ्र और शिर्क है, बिल्कुल नाजायज़ है, और हमारे यहाँ सूफी लोग इसको मानते हैं, और वो ला इलाहा इल्लल्लाह की तशरीह या माना ऐसे ही करते हैं जो उनके मुताबिक है, कि कायनात में ला मौजूद इल्लल्लाह इस तरह का माना करते हैं कि मौजूद सिर्फ अल्लाह है, यानी दुनिया में जो भी है सब में सब अल्लाह ही अल्लाह है, जबकि ये बिल्कुल गलत है। कुरान हदीस सहाबा का अकीदा, ताबेईन का, इमाम वनीफा, इमाम शाफ़ी, इमाम मालिक, इमाम अहमद हम्बल, तमाम मुहद्दिसीन, तमाम उलमाए अहले सुन्नत का अकीदा ये है कि अल्लाह यानी खालिक अलग है, मखलूक यानी पूरी कायनात अलग है। मखलूक अल्लाह में नहीं है, अल्लाह मखलूक में नहीं है, दोनों अलग हैं। लेकिन सूफियों में इबन अरबी, इबन फारिज, इबन सबईन, ये बड़े बड़े सूफी गुजरे हैं, और हमारे यहाँ हिंदुस्तान पाकिस्तान में जो हनफी पाए जाते हैं, बहुत सारे मुकल्लिदीन हैं, ये तसव्वुफ़ में इन लोगों की तारीफ़ करते हैं, इनकी बातों को मानते हैं, इनकी किताबों को पढ़ते हैं, इनके वाक़यात को बयान करते हैं, जिन्होंने ला इलाहा इल्लल्लाह का माना ही ऐसा बनाया कि कलमा तौहीद कलमा शिर्क बना दिया, नऊज़ु बिल्लाह। जिसमें तौहीद है उसकी तशरीह ऐसी की, माना ऐसा किया कि वो पूरा शिर्क बन गया माना। आप ये जो मैं थोड़ी सी बात मैंने बयान की है, ये समझ रहे हैं इसकी नज़ाकत को? और मैंने आपसे कहा कि मैं इस बात को अभी कई जगह बयान कर रहा हूँ, बार बार बयान करता हूँ, और ऐसा मानता हूँ, ऐसा समझता हूँ कि हमारे बहुत सारे उलमा को ये बात रोज़ बार बार बयान करना चाहिए, इसलिए कि हिंदुस्तान के हमारे माहौल में ये शिर्क और कुफ्र घुला मिला है। हाँ, एक मरतबा आप कहें, दो मरतबा कहें तो लोगों की समझ में भी नहीं आता, और लोग समझते हैं तो मानने को भी तैयार नहीं है। उनके दिमाग में सवाल उठता है, अरे इतने बड़े बड़े उलमा, इतने बड़े बड़े मशायख, इनके बारे में हमको ऐसे कहानी सुनाई जाती है, वाक्य सुनाया जाता है कि वो तो हवा में उड़ते थे, वो तो पानी पे चलते थे, क्या वो गलत थे? उसमें सही लोग भी थे, सही लोगों की तरफ गलत बातें भी मंसूब करके बयान की जाती है वाकयात की शक्ल में, झूठी हदीसें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मंसूब करके बयान की जाती है। तो इन बुज़ुर्गों के झूठे वाकयात बनाना और बयान करना क्या मुश्किल है? इससे कितनी ख़राबी पैदा हो रही है ये हमको और आपको अंदाज़ा नहीं है, और अंदाज़ा ना होने की एक वजह ये भी है कि हम लोग अकीदा पढ़ते ही नहीं हैं, हम इसकी अहमियत को समझते ही नहीं हैं। लिहाजा यहाँ जितने लोग हैं, मैं सबसे गुजारिश करूँगा कि ये जो हम पढ़ रहे हैं, पढ़ने जा रहे हैं, चाहे इसमें कि थोड़ा वक्त लगे, इन्हें आज के दर्स में ना हो पाए, लेकिन इन चीज़ों को आप ख़ुद भी अच्छी तरह से समझें, और आपका ये फ़र्ज़ है कि अपने घर के बच्चों, अपने घर की ख़वातीन और औरतों को ये समझाएँ। ये बुनियाद अगर दिलो दिमाग में आपने मजबूत बना दी ना, तो हमारा बच्चा स्कूल में जाए, हमारे बच्चे को मौजूदा माहौल में जो कुफ्र इल्हाद शिरकियात माहौल से सिखाने की कोशिश की जा रही, अखबारात से, मीडिया से, स्कूल के निसाब से, फिल्मों से, टीवी चैनल से, हर जगह से हमारे मुसलमान बच्चों और औरतों के अकीदे को बिगाड़ने की कोशिश की जा रही है, और उसके धीरे धीरे असरात यहाँ तक पड़े के हम देख रहे हैं कि बहुत सारे लड़के ईमानियात को, अकीदे को गैर ज़रूरी समझते हैं। अरे इससे क्या, इससे क्या होता है? शिरकिया कोई कलमा कहना है, कह लिए समझते, उसको कोई गलत ही नहीं समझते, भारत माता की जय, नौजुबिल्ला, और इस किस्म का गैर मुस्लिमों के त्यौहार में शरीक होकर उनके शिरकिया नारों को बुलंद करना, किसी की जय पुकारना, हमारी बच्चियों का मुर्तद होना, गैर मुस्लिम से शादी कर लेना, मर्द गैर मुस्लिम से, फिल्म एक्टर्स हैं हमारे यहाँ कुछ, शाहरुख खान और फला और फला, तो वो नाम तो मुसलमान है लेकिन उनकी बीवी गैर मुस्लिम है, तो हमारा नौजवान बोलता है कि अरे वो मुसलमान है, गैर मुस्लिम से शादी किया है, तो क्या हर्ज है, क्या बुरा है? क्या आपके लिए
इन फिल्मी एक्टरों को जो पैसों के लिए क्या क्या करते हैं हम देखते हैं, हाँ क्या ये हमारे लिए नमूना है, इनकी ज़िंदगी हमारे लिए मशाले रहा है? अगर हमारे बच्चे ऐसा मान रहे हैं, समझ रहे हैं या उनके नक्शे कदम पर चल रहे हैं, तो उनकी गलती के पहले ज़िम्मेदार उनके सरपरस्त हैं, माँ बाप हैं, जो उनकी तरबियत का इंतज़ाम नहीं कर रहे हैं, उनको अकीदा नहीं बता रहे हैं। मेरे भाइयों, दो चीज़ें आज के दर्स में अगर ये दो चीज़ें भी आपने अच्छी तरह दिमाग में बिठा ली तो मैं समझूंगा कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बहुत बड़ा फ़ायदा दे दिया। वो क्या दो चीज़ें? कि अकीदे तौहीद और अकीदे उससे मुतालिका जो अकीदे की पीछे बातें हैं, उसके मोटी बातों को, ज़रूरी बातों को आप ज़रूर सीखें और अपने बच्चों को सिखाएं। दूसरी बात, अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह, जो मोहम्मद रसूलुल्लाह कलमे का अगला टुकड़ा है, उसको जानने मानने का तकाजा है। आपकी सीरत तैयबा को आप खुद पढ़ें, पढ़ें फ़र्ज है मैं कहूँगा, हाँ, और अपने बच्चों को पढ़ाएं रसूलुल्लाह सल्लम की हयात तैयबा और सहाबाए कराम की ज़िंदगियों के वाक़यात। हम लोग जब छोटे थे, अभी यहाँ बड़े लोग हैं तो शायद यहाँ भी ऐसा रिवाज रहा हो, हाँ, छोटे थे तो हमारे घर के बूढ़े मर्द और औरतें, दादा दादी, नाना नानी, हाँ, और दूसरे जो रिश्तेदार होते थे, वो अम्बियाए कराम अलैहिस्सलाम के वाक़यात सुनाते थे, सहाबा के वाक़यात सुनाते थे, हाँ, कुरान हदीस के वाक़यात सुनाकर दुरूस देते थे कि देखो इससे ये मालूम हुआ, हाँ, जन्नत और जहन्नम के बारे में जिक्र करके जन्नत का शौक और जहन्नम का खौफ, ये चीज़ें बहुत छोटी, ये मामूली नहीं थी, इससे जहन बनता था, इसकी बुनियाद पर तरबियत होती है। हाँ, अल्लाह अंबिया के वाक़यात से जो सबक मिलता है, सच्चाई का साथ देना, सच्चाई पे कायम रहना, काफिरों के अंजाम का इल्म होता है तो झूठ, बातिल, शिर्क, कुफ्र को इख्तियार करने का जो नतीजा होता है, ये चीज़ें दिमाग में बैठ जाती थी। जन्नत और जहन्नम का शौक और खौफ जब दिल में बैठ जाता था तो जवानी तक, मरने तक वो चीज़ें रहती है। और ऐसे में अगर कोई गलत बात, हराम चीज़, हराम काम, हराम पैसा सामने आता है, तो उस बच्चे ने जब पढ़ा है कि अम्बियाए कराम की तालीम है हराम चीज़ खाना नहीं चाहिए, तो वो हाथ नहीं लगाता, हाँ, ज़िंदगी भर वो तालीम उसको फ़ायदा देती है। आज हमारे यहाँ वो रिवाज नहीं रहा, अब हमारे बच्चों के हाथ में मोबाइल है और मोबाइल पर अगर कभी कभी कुछ शौक़ की बुनियाद पर कोई क्लिप अच्छी देख भी लेवे तो ज़्यादातर क्या देखते हैं? फिल्में देखते हैं, टीवी सीरियल्स देखते हैं, कुछ हंसी मजाक की चीज़ें, और अगर कुछ नज़र आ गया, और ये बहुत आसान है, हम लोग जब चलाते हैं, देखता हूँ मैं कि किसी YouTube चैनल और फला पे गए तो एक चीज़ आप किसी आलिम के वाज़ और तकरीर निकाल रहे हैं, साथ में गंदी फिल्मों और गंदी क्लिप्स का वो इश्तहार आ जाता है, वो भी साथ में चला आता है, और हम इंसान हैं, कहीं ना कहीं चला जाता है आदमी का हाथ और इख्तियार करता है कि देखें क्या है, लोग देखते हैं, ये तजस्सुस, और ख़ास तौर से नौजवानों में ये चीज़ और तेज़ होता है। तो बच्चे और बच्चियाँ ये सब कुछ देख रही हैं और इन चीज़ों की लत, आदत जब पड़ जाती है तो ऐसे लोग इल्म दीन सीखने में शौक़ नहीं रखते, इनको मस्जिद में आने का टाइम नहीं मिलता, इनको अम्बिया के वाक़यात सीरत तैयबा में मज़ा नहीं आता। ये आपको अगर मिजाज, अगर आपने तरबियत की ना, तो उनको अच्छी चीज़ों में ही मज़ा आएगा, ये लिख लीजिए। तो ये तभी थोड़ी सी तवील हो गई, मैं चाह रहा था कि शरायत ला इलाहा इल्लल्लाह आज पूरी हो जाए, लेकिन लगता नहीं कि पूरी होगी, मैं उसको आगे बढ़ाता हूँ। अब तक जो मैंने बयान किया, पिछले सबक का कुछ हिस्सा आपको याद कराने के लिए और ख़ास तौर से इस बात को जहन नशीन करने के लिए कि ये कितना अहम है, इसके लिए हमें अपना पूरी सलाहियत झोंक कर ये याद करना चाहिए, सिर्फ पढ़ना नहीं, याद करना। इस पर आप आपस में डिस्कशन करें, आपके यहाँ जो आलिम हैं, साहेब इल्म आदमी हैं, उनसे आप पूछें, अपने बच्चों को लगाएं, मेरे बच्चे को ये याद कराया जाए, मदरसे में याद कराया जाए, और यहाँ कराया जाता है। तो पहली शर्त हमने पढ़ी थी कि ला इलाहा इल्लल्लाह का इल्म हो, दूसरी शर्त पढ़ी थी कि उसका यकीन हो, यकीन जो शक की ज़िद है, इल्म जो जहालत की ज़िद है। तो जहालत एक ये है कि आदमी को मालूम ना हो, ये जहालत है। एक जहालत ये भी है जिसका मैं बहुत तवज्जो के साथ जिक्र कर रहा था, कल मालेगांव में समझाने की तफसील से कोशिश की, कि एक जहालत ये भी है कि आदमी को मालूम है तो गलत मालूम है। जैसे मैंने अभी मिसालें दी सैयद कुतुब साहब की, मौलाना मौदूदी साहब की, सूफियों की, कि इनके यहाँ ला इलाहा इल्लल्लाह की तशरीह की जा रही है लेकिन गलत की जा रही है। तो गलत करने के बाद भी सही तो मालूम नहीं है ना आपको, इसका मतलब ये कि जो गलत आपको मालूम है आप जाहिल के जाहिल ही हैं अगर गलत मान रहे हैं। तो सही माना, ऐसा माना कि जिसकी बुनियाद पर ये अल्लाह के यहाँ शरीयत के मेयार पर ये तय हो कि ये जाहिल और जहालत से निकल गया, जाहिल के ज़ुमरे से निकल गया।
दूसरा दूसरी शर्त इसकी यह है, यकीन हो। कुरान की आयत है इनल्लज़ीना आमनु बिल्लाह, क्या है इन्नमल मुमिनुन लज़ीना आमनु बिल्लाह व रसूल ही सुम्मलम यरताबू के, यकीनन जो ईमान वाले तो वही हैं जो अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान लाए, सुम्मलम यरताबू और फिर इर्तियाब यानी शक शुभे में नहीं पड़े। हाँ, और एक हदीस पढ़ी थी हमने कि जो ला इलाहा इल्लल्लाह कहे और ये कि मैं अल्लाह का रसूल हूँ, ये मुस्लिम शरीफ की हदीस में है, ला यल्कल्लाह बिहेमा अब्दुन गैर शाकिन फीहेमा इल्ला दखलल जन्ना, कि कोई बंदा इन दोनों, थोड़ा सा पानी दीजिए, इन दोनों कलमों के साथ अल्लाह के पास अगर जाएगा, मुलाकात करेगा इस हालत में कि इन दोनों कलमे में उसको शक नहीं होगा, गैर शाकिन फीहेमा, उन दोनों में शक किए बगैर अगर वो मरता है अल्लाह से मुलाकात करता है तो गोया तो वो जन्नत में दाखिल हो गया। आप देख रहे हैं कि ये हदीस और कुरान की आयत ये कह रही है कि ईमान के लिए ज़रूरी है कि आपके अकीदे में शक ना हो, शुभा ना हो। मतलब क्या हुआ कि अल्लाह के यहाँ वही ईमान और ला इलाहा इल्लल्लाह काबिले कबूल होगा जिसमें यकीन हो। यकीन की ज़िद शक है, अगर शक आ गया तो यकीन नहीं रहा, और अगर यकीन नहीं रहा तो आपका ला इलाहा इल्लल्लाह और आपका ईमान अल्लाह के यहाँ काबिले कबूल नहीं होगा। ये हम पीछे पढ़ चुके हैं। आगे तीसरी शर्त, तीसरी शर्त के तौर पर शेख ने जिक्र किया, तीसरी शर्त है इखलास। अल्हम्दुलिल्लाह, इखलास हम उर्दू में भी बोलते हैं खालिस बनाना, प्योर बनाना। ईमान में इखलास का मतलब क्या है, तौहीद में या ला इलाहा इल्लल्लाह के इखलास का माना क्या है कि इसको शवाइब से, मिलावट से, ऐसी किसी भी चीज़ से पाक साफ रखा जाए, प्योर रखा जाए, जिससे इसकी शफाफियत दागदार होती हो, इसमें किसी किस्म की मिलावट ना हो। अब किस चीज़ से खालिस होगा, इखलास की ज़िद क्या है, इखलास की ज़िद शिर्क है, रियाकारी है। अगर आपके अमल में रियाकारी आ गई, कोई अमल, ये हम लोग पहले जानते हैं ना, इन अमल बिनियत, सभी जानते हैं अमाल का दारो मदार नियत पर है। एक आदमी नमाज पढ़ रहा है, अब नमाज में किसके लिए पढ़ रहा है, अल्लाह के लिए पढ़नी चाहिए ना, ये इबादत है, अल्लाह के लिए होगी। अब अगर नमाज पढ़ते हुए उसके दिल में ये आया कि वो फलां फलां सेठ साहब है या गांव के लोग हैं, सरपंच हैं, फलां हैं, ढेमा हैं या लोग हैं, वो मुझे नमाज पढ़ता हुआ देख के कहें कि अरे बड़ा नेक आदमी है, बड़ा पाबंद नमाजी है, मेरी तारीफ़ करें, हाँ, इस किस्म का कोई ख्याल या दुनिया का कोई फ़ायदा कि फला साहब की लड़की से मुझे शादी करना है तो उसके सामने जाके मैं ज़रा नेक बनूँ, अच्छा बनूँ, नमाज़ पढ़ूँ कि वो समझे कि हाँ बड़ा अच्छा लड़का है, तो अपनी बेटी दे देवे, तैयार हो जाए रिश्ते के लिए, तो ये दुनिया की ख्वाहिश हो गई, चाहत हो गई। ऐसी किसी भी ख्वाहिश की बुनियाद पर दुनिया की अगर कोई आदमी कोई नेकी का काम, वो काम जो अल्लाह के लिए किया जाता है, बज़ाहिर वो अल्लाह के लिए कर रहा है लेकिन दिल में यह है कि वो खुश हो जाए, दिल में यह है कि लोग मेरी तारीफ़ करें, तो ये रियाकारी और तारीफ़ चाहना है। ये अगर थोड़ा है, हल्का है, ऊपर है, तो ये शिर्क असगर है, छोटा शिर्क। शिर्क असगर जिस अमल में आता है वो अमल बर्बाद हो जाता है। और दूसरे शिर्क अकबर के बाद जितने भी बड़े गुनाह हैं, उन सारे गुनाहों में शिर्क अकबर से छोटा और सारे गुनाहों से बड़ा है ये गुनाह शिर्क असगर। हाँ, तीसरी और दूसरे इखलास की ज़िद शिर्क अकबर भी है। अगर जैसे सजदा अल्लाह के लिए किया जाता है ना, कुर्बानी किसके लिए की जाती है, अल्लाह के लिए, फसल लिरब्बिका वनहर, अपने रब के लिए नमाज पढ़िए और कुर्बानी कीजिए, ज़बह कीजिए, तो जिस तरह नमाज अल्लाह के लिए पढ़ी जाती है ऐसे ही कुर्बानी भी अल्लाह का हक है। अब अगर किसी ने किसी कब्र वाले के लिए, किसी बुज़ुर्ग के लिए, उसके नाम पर, उसके अजमत में, ताज़ीम में कुर्बानी की, मेहमान को खिलाने के लिए, ये इबादत नहीं है उसकी, उसका इकराम है, ये अलग हो गया। ताज़ीम के तौर पर किसी बुज़ुर्ग के नाम पर उसका नाम पुकार के या उसकी दिल में नियत करके, आप चाहे बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर कह के दबा कर रहे हैं जानवर को, लेकिन आपका मकसद यह है कि बुज़ुर्ग के नाम चढ़ावा चढ़ाऊँगा, कब्र के नाम या किसी और के नाम, ये शिर्क है, गैरुल्लाह के नाम पर है। मा ज़ुबे हालन नसुब, जो सूरह मायदा में अल्लाह ने हराम किया वो हराम है। अब एक शख्स ने अगर ये शिर्क अकबर किया, अच्छी तरह समझे,
शिर्क अकबर करने से उसके ईमान का इखलास ख़त्म हो गया, मिलावट हो गई ना शिर्क की, उसका ईमान नहीं रहा। अब जब उसका इखलास नहीं रहा तो उसका कोई अमल अल्लाह के यहाँ काबिल कबूल नहीं होगा, कोई अमल। मैंने अभी समझाया था आपको कि अगर रियाकारी आएगी, एक आदमी एक नमाज़ पढ़ रहा है उसमें दिखावा आ गया तो सिर्फ वो नमाज़ बर्बाद होगी, उसका सवाब ख़त्म होगा। लेकिन अगर शिर्क अकबर आया तो क्या बर्बाद होगा? सारा ईमान और सारे आमाल बर्बाद हो जाएंगे। अगर एक आदमी ने एक सजदा किसी गैरुल्लाह को किया, पीर साहब को, किसी कब्र को, एक सजदा किया और तौबा नहीं किया, सजदा इबादत है ना, अब उस इबादत को जो अल्लाह का हक है, किसी ने किसी कब्र पर, किसी पीर के लिए, किसी और गैरुल्लाह के लिए किया, तो ये शिर्क अकबर हुआ। मैं समझाने के लिए एक मिसाल दे रहा हूँ कि एक सजदा किया और तौबा नहीं किया, मर गया, तौबा नहीं किया मर गया, तो एक तो ये कि उसका कोई भी अमल, वो चाहे तहज्जुद पढ़ता हो, करोड़ रुपया अल्लाह के रास्ते में हर साल खर्चा करता हो, कोई भी नेकी किया हो, एक भी नेकी कबूल नहीं। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, कुरान कहता है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खिताब करके लगा, लाइन अशरकता लयहबतन्ना अमलुक, अगर आपने भी शिर्क किया अल्लाह के रसूल तो आपके सारे अमल बर्बाद हो जाएंगे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शिर्क कर सकते थे क्या? सवाल ही नहीं ना। लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी खिताब करके अल्लाह ने कहा, इससे इसकी शिर्क की बुराई मालूम होती है, और हमको और आपको बताया जा रहा है। हाँ, अब ये कि आप कोई भी मसलक पे चलो, कुछ भी कर लो, मिलाद पढ़ो के मत पढ़ो, फातिहा पढ़ो के मत पढ़ो, कब्र पे जाओ के मत जाओ, एक हो जाओ, ये कोई सही दावत और सही दीन है ये? आज हमारे यहाँ लोग ये समझाते हैं, नहीं चलेगा। बिल्कुल साफ सीखना और समझाना पड़ेगा कि अगर आप जन्नत में जाना चाहते हैं, मुसलमान रहना चाहते हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह पर कायम रहना चाहते हैं, उसकी फजीलत चाहते हैं, तो ज़रूरी है कि आपका ला इलाहा इल्लल्लाह खालिस हो, उसमें इखलास हो। अगर शिर्क अकबर रहा तो ला इलाहा इल्लल्लाह नहीं रहा, टूट गया। ये एक शर्त है ला इलाहा इल्लल्लाह के मकबूल होने की। और आज हम देख रहे हैं कि कितने मुसलमान ऐसे हैं कि एक तरफ ला इलाहा इल्लल्लाह करते हैं, कहते हैं, सुबह शाम उसको वजीफे की तरफ पढ़ते भी हैं, लेकिन उनके अकीदे में इखलास नहीं है, उनका ला इलाहा इल्लल्लाह खालिस नहीं है, शिर्कियात को इख्तियार करते हैं। मैं आपको एक बात फिर एक और बात याद दिलाऊँ जो पहले गुजर चुकी है, कि एक मक्का के मुशरिकीन को हम मुशरिक कहते हैं, कुरान भी कहता है, कुरान ने काफिर का कुल या अय्युहल काफिरून, अब सोचिए ज़रा सा कि मक्का के मुसलमान, मक्का के काफिरों को कुरान भी काफिर कह रहा है, रसूल ने भी काफिर कहा, रसूल ने उनसे जिदाल किया, लड़ाई की, किस बुनियाद पर कि वो मुशरिक हैं? उनका शिर्क क्या था? क्या वो अल्लाह को, अपने माबूदों को, बुतों को अल्लाह की तरह पैदा करने वाला मानते थे? पूछ रहा हूँ आपसे, नहीं। ये मानते थे कि जिस तरह अल्लाह दुनिया का निज़ाम चला रहा है तो ये हमारे बुत भी चलाते हैं, ऐसा मानते थे? नहीं। रोज़ी देने वाला अल्लाह है या ये माबूद है, क्या मानते थे वो? कुरान ने कहा कि वो ये उनसे पूछोगे कि रोज़ी कौन देता है, आसमान ज़मीन को पैदा किसने किया, कायनात का निज़ाम कौन चलाता है, तो वो कहेंगे कि अल्लाह। तो इसमें तो अल्लाह ही को मानते थे ना, फिर शिर्क और कुफ्र कहाँ करते थे? वो ये कहते थे कि हम गुनहगार हैं, ऐसे हैं, वैसे हैं, जो भी हैं, हम अल्लाह रब्बुल आलमीन से डायरेक्ट नहीं मांगेंगे, बल्कि बुज़ुर्गों से, सालेहीन से, जिनको उन्होंने माबूद बना लिया था। अब उसमें कुछ ऐसे थे जो बुज़ुर्गान थे, कुछ अंबिया और पैगंबरों को मानते थे, कुछ फरिश्तों को वसीला लगा के मांगते थे। उनका शिर्क यही था कि हम इन बुज़ुर्गों की, फरिश्तों की, औलिया और सालेहीन की इबादत इसलिए करते हैं कि हमको ये अल्लाह से करीब कर देंगे। ये कुरान की आयत में है, मा नअबुदुहुम इल्ला लियुक़र्रिबूना इलल्लाहि ज़ुल्फ़ा। ये उनका कौल था जो कुरान ने नकल किया कि हम इन बुतों की इबादत सिर्फ इसलिए करते हैं कि ये हमको अल्लाह से करीब कर देंगे। यानी करीब किसके होना चाहते हैं? बेसिकली किसको मान रहे हैं? अल्लाह को। तो गड़बड़ कहाँ थी उनकी? खराबी कहाँ थी? शिर्क कहाँ था उनका? इबादत में, तौहीद, तौहीद रुबूबियत में नहीं था, खालिक मालिक अल्लाह को ही मानते थे। इबादत के कामों में अल्लाह के साथ साथ दूसरों को भी शामिल करते थे। अब इसी को थोड़ा सा और समझिए। कल मैंने मालेगांव में समझाने की कोशिश की और ये बात आती रहती है और आना चाहिए भी। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुल या अय्युहल काफिरून वाली सूरह में कहा ना, कुल या अय्युहल काफिरून ला अअबुदु मा तअबुदून वला अंतुम आबिदून मा अअबुद। ऐ काफिरो, आप कह दें कि ऐ काफिरो, मैं उनकी इबादत नहीं करता, नहीं कर सकता जिनकी तुम करते हो,
अल्लाह को छोड़ के मैं किसी की नहीं इबादत करूँगा, और तुम उसकी, अगला जुमला, तुम उसकी इबादत नहीं करते जिसकी मैं इबादत करता हूँ। ये कुरान कह रहा है कि आए रसूल इन काफिरों से ये कहिए कि तुम उनकी इबादत नहीं करते जिनकी मैं करता हूँ। क्या मतलब? मैं अल्लाह की इबादत करता हूँ और तुम अल्लाह की इबादत नहीं कर रहे हो। थोड़ी देर के लिए सोचिए कि क्या कुफारे मक्का अल्लाह की इबादत नहीं करते थे? जवाब दीजिए, करते थे ना। तवाफ करते थे, कुर्बानी अल्लाह के नाम की करते थे, बुतों को शरीक भी कर लेते थे। हाँ, जब कश्ती पर सवार होते थे तो सिर्फ अल्लाह से दुआ मांगते थे। दुआ मांगना भी तो इबादत है ना। ये मैं नहीं, कुरान कह रहा है, इज़ा रकेबू फिलफुल के दाउल्लाह मुखलिसिन अलहुद्दीन, जब कश्तियों पर सवार होते तो अल्लाह के लिए दीन को खालिस करके अल्लाह से दुआ मांगते थे, है ना। ये मैं नहीं, अल्लाह रब्बुल आलमीन का इरशाद व फरमान है। तो अल्लाह की इबादत वो करते थे, ये वाज़ेह है, लेकिन अल्लाह कुरान में कह रहा है कि तुम अल्लाह की इबादत नहीं करते। हाँ, ये पॉइंट है, इसको समझिए। वो अल्लाह की इबादत करते थे, अल्लाह कह रहा है तुम अल्लाह की इबादत नहीं करते। क्यों? कैसे कहा अल्लाह ने कि तुम अल्लाह वला अंतुम आबिदूना मा आबुद, तुम उसकी इबादत करने वाले नहीं जिसकी मैं करता हूँ। अब अल्लाह के रसूल अल्लाह की इबादत करते थे, तो कुफारे मक्का ये बोल सकते थे ना कि आप ये कैसे कह रहे हैं, हम तो अल्लाह की भी इबादत करते हैं ना। अब जैसे हमारे यहाँ हिंदू लोग हैं, 36 कोटि देवी देवताओं को मानते हैं, पूजा के लायक मानते हैं। हाँ, एक हिंदू से मेरी बनारस में बहस हुई थी पढ़ने के ज़माने में, तो बड़ी बहस के बाद उसने कहा कि ठीक है मैं अल्लाह को भी मान लेता हूँ। हाँ, तो मुझे हंसी आ गई। अबे जब इतने करोड़ को मान रहा, एक अल्लाह को भी उसमें बढ़ा लिया, या पहले से थे तो क्या फ़र्क पड़ा? 36 करोड़ एक हो गए उसके, या उस 36 करोड़ में शामिल मान लो। तो सवाल यह है कि कुफारे मक्का अल्लाह को मानते थे, खालिक राजिक मुदब्बिर, कायनात का निज़ाम चलाने वाला, आँख देने वाला भाई, कान देने वाला भाई, वो बचाए तो कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता, वो नुकसान पहुंचाए तो कोई बचा नहीं सकता, ये वो मानते थे। लेकिन जो उनके वसीले का शिर्क था, उसके बुनियाद पर ताअब्बुदी इबादत के कामों में वो दूसरों को भी पुकारते थे, उनको वास्ता वसीला बनाकर उनको हाजत रवा मुश्किल कुशा मानते थे, यही उनका शिर्क था। और इसी की बुनियाद पर कुरान ने अलकाफिरून कहा, मुशरिकीन कहा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको काफिर मुशरिक कहा, उनसे जंग की, उनसे मुखालफत हुई, उनके क्या क्या मामलात हुए। कुफारे मक्का में जो शिर्क था, यानी अल्लाह की इबादत तो थी लेकिन अल्लाह की इबादत खालिस नहीं थी, उसमें इखलास नहीं था, बुतों की भी इबादत करते थे। ऐसे ही हमारे यहाँ आज एक, वो तो ला इलाहा इल्लल्लाह कहने से इनकार करते थे, इसलिए कि वो उसका माना समझते थे। वो ये जानते थे कि अगर हमने ला इलाहा इल्लल्लाह को मान लिया तो अपने माबूदों को छोड़ना पड़ेगा, ये पुराना दीन छोड़ना पड़ेगा। लेकिन आज इतना अजीब व गरीब बात है कि एक आदमी कहता है कि मैं मुसलमान हूँ, मैं ला इलाहा इल्लल्लाह कह रहा हूँ, लेकिन ला इलाहा इल्लल्लाह कहने के बाद वो काम कर रहा है जिसकी वजह से कुफ्फारे मक्का कुफ्फार थे, मुशरिकीन मक्का मुशरिक थे। आज ऐसे कितने मुसलमान हैं, कलमा पढ़ रहे हैं, नमाज भी पढ़ते हैं, हज और रोज़ा के फ़राइज़ भी अदा करते हैं, कुरान हदीस को मानने का दावा भी करते हैं, लेकिन साथ साथ में वसीले के उनवान से या किसी और उनवान से अल्लाह के अलावा दूसरों के नाम की नजर व नियाज कर रहे हैं, कब्रों पे सजदा कर रहे हैं, पीर साहब को सजदा कर रहे हैं। अल्लाह और रसूल का हुक्म आने के बजाय अपने देखते हैं कि पीर साहब ने जो कहा वही इबादत करूँगा, हक्की लगाऊंगा, मुराकबा करूंगा, जैसे हमारे पीर साहब ने बताया वैसे करूंगा, जैसे अल्लाह और रसूल ने बताया वैसे नहीं करूंगा। नहीं करते, उनके यहाँ कहते हैं कि भाई हमारे यहाँ आए हो पीर पीरी मुरीदी में तो अल्लाह काला रसूल को दिमाग से खुरच कर निकाल दो, कुरान में गुमराही है, नौजुबिल्ला नौजुबिल्ला। ये कुरान हदीस का रद्द और उसकी मुखालफत का एक गोरख धंधा चल रहा है दीन के नाम से, और कुछ लोग उनके पीछे भी जाते हैं अंधे बहरे होकर और समझते हैं कि हम लोग दीनदारी के रास्ते पे चल रहे हैं, जन्नत के रास्ते पे चल रहे हैं। तो यहाँ ये तीसरी शर्त के तौर पर अच्छी तरह दिमाग में रखिए कि अगर एक बंदा ला इलाहा इल्लल्लाह कह रहा है तो उसका इखलास वाला होना ज़रूरी है। एक तरफ ला इलाहा इल्लल्लाह कहे और दूसरी तरफ शिर्क का इर्तिकाब करे तो उसका ला इलाहा इल्लल्लाह सलामत नहीं रहेगा। तो तीसरी इस शर्त में कह रहे हैं कि तीसरी शर्त ला इलाहा इल्लल्लाह की इखलास है,
یہ اخلاص جو ہے یہ شرک اور ریاکاری کے منافی ہے، اس کی ضد ہے، شرک اور ریاکاری کی ضد ہے. اب اس کا مطلب کیا ہے اخلاص کا؟ کہ ہمارے ظاہر اور باطن ہر قسم کے عمل اور قول میں، ظاہری اور باطنی ہر قسم کے قول اور عمل میں شرک سے پاکیزگی ہونا چاہیے، ریاکاری سے پاک صاف ہونا چاہیے. اس طرح کے نیت میں یہ ہو کہ ہم جو بھی عبادت کرتے ہیں، عبادت کا جو جو کام کرتے ہیں، وہ ظاہری ہو یا باطنی، اندر بھی عبادت، ہمارے دل میں بھی اللہ کی عبادت ہوتی ہے نا، ہم اللہ پہ بھروسہ کرتے ہیں، اللہ کا ڈر رکھتے ہیں، اللہ سے محبت کرتے ہیں، یہ دل میں ہوتی ہے. زبان سے ہم جو ہے تلاوت کرتے ہیں، تسبیح پڑھتے ہیں، سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، ذکر و اذکار کرتے ہیں، یہ زبان سے اللہ کی عبادت ہے. ہاں، جسم کے ساتھ، اعضاء و جوارح کے ساتھ ہم رکوع سجدہ کر رہے ہیں، نماز پڑھ رہے ہیں، ہاں، روزہ رکھ رہے ہیں، یہ جسمانی عبادت ہے. اسی طریقے سے اللہ کے راستے میں مال خرچ کرتے ہیں، زکوٰۃ دے رہے ہیں، حج میں خرچ کرتے ہیں، صدقہ و خیرات کرتے ہیں، یہ مالی عبادت ہے. تو عبادت کا ظاہر باطن جتنے بھی عمل ہیں، شکلیں ہیں، وہ سب کے سب صرف اور صرف اللہ کے لیے کیا جائے. اور کوئی کہے کہ فلاں عبادت دوسروں کے لیے کہو تو ہم تیار نہیں ہوں گے، کہ اللہ کے علاوہ یہ چیز کسی کے لیے جائز نہیں ہے. گردن کٹ جائے چلے گا، ہاں، گردن کسی اور کے آگے جھکے گی نہیں. یہ ہے توحید. تو دین کو خالص کیا جائے. ہاں، قرآن کی ایک دلیل دی شیخ نے، الا للہ دین الخالص، سنو خبردار، اللہ تعالیٰ کے لیے ہی خالص دین ہے، خالص عبادت کرنا ہے. دین خالص، دین سے مطلب بندہ جس چیز کو اندر سے باہر سے بطور مذہب اختیار کرتا ہے اور اپنے آپ کو اس کے حوالے کرتا ہے. ہاں، یہ میں سمجھانے کے لیے میں نے دین کا معنی بتایا، یعنی ایسا خالص طریقہ جس پر زندگی گزاری جا رہی ہے وہ صرف اور صرف اللہ کے لیے ہے. اسی طرح اللہ رب العالمین کا ارشاد ہے، وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصین له الدین، کہ انہیں صرف اس بات کا حکم دیا گیا تھا کہ اللہ کے لیے دین کو خالص کر کے عبادت کرے. یعنی یہود و نصارہ کے بارے میں قرآن میں اللہ نے کئی جگہ کہا ہے کہ ان کو حکم تو یہ تھا کہ دین کو صرف اور صرف اللہ کے لیے خالص کر کے عبادت کریں، لیکن انہوں نے حضرت عیسیٰ کو اللہ کا بیٹا بنا لیا، اپنے علماء اور رہبان کو اللہ کو چھوڑ کر رب بنا لیا. ہاں، اس طریقے سے انہوں نے اپنے دین کو خالص نہیں رکھا، جبکہ ان کو حکم دیا گیا کہ دین کو خالص بنائیں، یعنی آپ کی توحید میں اخلاص ہونا چاہیے. ہاں، صحیح بخاری میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت ابو ہریرہ نے سوال کیا تھا کہ اللہ کے رسول، قیامت کے دن آپ کی شفاعت کا، سفارش کا سب سے زیادہ حقدار، ہاں، قسمت والا کون ہوگا؟ تو آپ نے جواب دیا کہ اسعد الناس بشفاعتی یوم القیامہ من قال لا الہ الا اللہ خالصا من قلبی او نفسی. بالکل کلیئر. دیکھیے، یہ حدیث سے نکل رہی ہے کہ لا الہ الا اللہ کی ایک شرط ہے اخلاص کا ہونا، دین کا خالص ہونا. اللہ کے رسول نے جواب دیا حضرت ابو ہریرہ کے سوال میں کہ جو شخص لا الہ الا اللہ، ہاں، میری سفارش کا سب سے زیادہ قسمت والا حقدار وہ ہوگا جس نے لا الہ الا اللہ کو اپنے دل کے خلوص کے ساتھ، اپنے نفس کے خلوص کے ساتھ کہا. تو قیامت کے دن وہی میری سفارش کا سب سے زیادہ قسمت والا ہوگا، حقدار ہوگا. ہاں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں، آپ دیکھ رہے ہیں حدیث میں، اخلاص کی شرط لگائی. دو قرآن کی دو آیتوں کا ذکر ہوا اور اس کے بعد یہ اخلاص کا بھی ذکر ہوا. چوتھی شرط، چلنے دے کے وقت روک دوں جی، 10 منٹ اور، تو ایک شرط اور پڑھ لیتے ہیں. چوتھی شرط سچائی ہے. سچائی یعنی لا الہ الا اللہ جب آپ کہہ رہے ہیں تو آپ کو سچا ہونا چاہیے. سچا کون ہوتا ہے؟ جب آپ ایک بات دل زبان سے کہہ رہے ہیں تو جو آپ کہہ رہے ہیں کہ میں یہ مانتا ہوں، وہی دل میں بھی ہونا چاہیے، تب آپ سچے کہلائیں گے. لیکن آپ زبان سے ایک بات کہہ رہے ہو، دل میں اسے نہیں مانتے، تو کیا آپ سچے ہوں گے؟ نہیں ہوں گے. تو لا الہ الا اللہ میں بھی اگر کوئی بندہ ایسا ہے جو زبان سے کہہ رہا ہے لیکن دل سے نہیں مانتا، تو وہ سچا نہیں ہے. اس کا لا الہ الا اللہ معتبر نہیں ہے، فائدے والا نہیں ہے، اللہ کے یہاں قبول نہیں ہوگا. چنانچہ سچائی ہو جو جھوٹ کی ضد ہے. معنی یہ ہے کہ بندہ اس کلمے کو دل کی سچائی کے ساتھ کہے، لا الہ الا اللہ کہے تو سچائی کے ساتھ کہے. سچائی یہ ہے کہ دل زبان کی ہمنوائی کرے،
یعنی ہم زبان سے جو کہہ رہے ہیں ہمارا دل اس کے موافق ہو، دل میں جو ہے زبان اس کے موافق ہو۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے منافقین کی برائی بیان کرتے ہوئے کہا، بہت غور سے سنیے، یہ اس کی دلیل مل رہی ہے کہ سچ ہونا چاہیے، ورنہ بے معتبر نہیں ہے۔ آپ کا سچ بولنا بھی اللہ کے یہاں معتبر نہیں ہے اگر آپ کا دل اس پر موافق نہیں ہے۔ اللہ نے فرمایا، اذا جاءک المنافقون قالوا نشهد انک لرسول اللہ، جب منافقین آپ کے پاس آتے ہیں تو کہتے ہیں کہ ہم اس بات کی گواہی دیتے ہیں کہ یقیناً آپ اللہ کے رسول ہیں۔ سنا آپ نے، یہ قرآن کہہ رہا ہے، سورہ منافقون کی پہلی آیت ہے یہ، کہ منافقین، منافق کس کو کہتے ہیں؟ جو اوپر سے ظاہر میں مسلمان اور اندر سے کافر ہے، ان کے بارے میں اللہ کہہ رہا ہے کہ منافقین جب آپ کے پاس آتے ہیں تو کہتے ہیں انک لرسول، نشہد انک لرسول اللہ، ہم اس بات کی گواہی دیتے ہیں، اس بات کی شہادت دیتے ہیں، ہم اس بات کے گواہ اور شاہد ہیں۔ کس بات کے؟ کہ انک لرسول اللہ، کہ یقیناً آپ اللہ کے رسول ہیں۔ انا میں بھی بے شک کا مطلب ہوتا ہے، اللہ رسول اللہ میں جو لام ہے اس میں بھی تاکید پائی جاتی ہے، یعنی بالکل پکی بات ہے کہ آپ اللہ کے رسول ہیں، ہم اس بات کے گواہ ہیں۔ یہ کون کہہ رہا ہے؟ منافقین، ہے نا۔ اللہ تعالیٰ نے آگے کہا، واللہ یعلم انک لرسول، اور اللہ بہت اچھی طرح جانتا ہے کہ آپ ہی اس کے رسول ہیں، آپ اس کے رسول ہیں، اللہ ہی نے تو بنایا ہے، رسول بنا کر بھیجا نا، تو اللہ کو معلوم ہے کہ آپ اللہ کے رسول ہیں۔ لیکن اگلا جملہ کیا ہے؟ واللہ یشہد ان المنافقین لکاذبون، لیکن اللہ اس بات کی گواہی دے رہا ہے کہ منافقین جھوٹے ہیں۔ بات سمجھی؟ دلیل کیا دے رہے ہیں منافقین؟ کیا کہہ رہے ہیں آگے آپ کو؟ آپ اللہ کے رسول ہیں، ہاں، لیکن اللہ کیا کہہ رہا ہے؟ یہ جھوٹے ہیں۔ تو کیا آپ اللہ کے رسول نہیں تھے؟ تھے نا، اللہ کے رسول آپ تو ہیں۔ اللہ نے بیچ میں جملے میں کہا کہ اللہ کو معلوم ہے کہ آپ اللہ کے رسول ہیں، آپ اللہ کے رسول ہیں، یہ صحیح ہے، لیکن منافقین جو کہہ رہے ہیں نا کہ آپ اللہ کے رسول ہیں، وہ جھوٹ بول رہے ہیں۔ کیوں؟ کیوں جھوٹے ہیں وہ؟ اس لیے کہ وہ بات جو زبان سے کہہ رہے ہیں وہ ان کے دل میں نہیں ہے، دل سے آپ کو اللہ کا رسول نہیں مانتے، اس لیے ان کا یہ کہنا صحیح نہیں ہے۔ اب ٹھیک اسی طرح اگر ایک آدمی زبان سے لا الہ الا اللہ کہتا ہے لیکن اندر دل میں نہیں ہے تو وہ سچا نہیں ہے، وہ قبول نہیں ہے۔ یہ بات قرآن کی ایک آیت سے بھی کہہ سکتے ہیں کہ منافقین کے بارے میں اللہ نے کہا کہ جب وہ ایمان والوں کے پاس آتے ہیں تو کہتے ہیں آمنا، کیا ہے، اذا لقوا الذین آمنوا قالوا آمنا، جب ایمان والوں سے ملاقات کرتے ہیں تو کہتے ہیں ہم ایمان لائے۔ وہ اذا خلوا الی شیاطینہم قالوا انا معکم، اور جب اپنے شیاطین ساتھیوں کے ساتھ الگ ہوتے ہیں تو کہتے ہیں ارے ہم تو تمہارے ساتھ ہیں۔ یہ بھی خوش اور یہ بھی خوش، دو منہ والے۔ آج کل ایسے لوگ اپنے آپ کو چالاک سمجھتے ہیں، یہ سب سے بے وقوف ہوتے ہیں، کچھ دن ہی لوگوں کو بے وقوف بنا پاتے ہیں، بعد میں ایسا ہوتا ہے کہ نہ دوسرا تو دوسرا ان کا اپنا آدمی بھی ان پر بھروسہ نہیں کرتا کہ ارے یہ دو منہ کا ہے۔ اصول والا کھرا دشمن ہوتا ہے نا، بعد میں بھروسہ کرتا ہے کہ وہ ہے نا میرا دشمن ہے، لیکن بات کا کچا پکا ہے، کھرا ہے، جو بولا ہے وہ کرے گا، سچی بات کرتا ہے۔ تو اصولی آدمی کی عزت دشمن بھی کرتا ہے، اور منافق کو اس کا اپنا بھی اس کی عزت نہیں کرتا، بھروسہ نہیں کرتا، جو اپنے آپ کو بہت چالاک سمجھتے ہیں۔ ہاں، بہرحال اس آیت سے کیا پتہ چلا کہ آدمی کے سچا ہونے کے لیے ضروری ہے کہ جو زبان سے وہ بات کہہ رہا ہے ہاں اس کو دل میں بھی مانتا ہو۔ اگر زبان اور دل موافق نہیں ہے تو وہ سچا نہیں ہے۔ یہیں آپ اندازہ لگائیے کہ آج بہت سے مسلمان ایسے ہیں جو زبان سے لا الہ الا اللہ کہہ رہے ہیں اور اس کے تقاضوں شرائط پر عمل نہیں کر رہے ہیں، تو ان کو ہم کہہ سکتے ہیں ایسے لوگ جو کہتے ہیں کہ ایک آدمی نے لا الہ الا اللہ کہہ دیا بس جنت میں چلا جائے گا، تو ان کے قاعدے کے اعتبار سے تو ان منافقین کو بھی جنتی ہونا چاہیے نا، کیونکہ یہ بھی کلمہ پڑھتے تھے، یہ بھی اللہ کے رسول کو رسول مانتے تھے۔ چنانچہ اللہ نے ان کی صفت جھوٹ کو بیان کیا، کیونکہ جو بات وہ زبان سے کہہ رہے تھے وہ ان کے دل میں موجود نہ تھی۔ اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا، الف لام میم، جو میں نے شروع میں آیت پڑھی تھی، الف لام میم، احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا، کہ کیا لوگ ایسا سمجھتے ہیں؟ میرے بھائیو، بہت بڑی ہدایت ہے، اللہ کا فرمان، سورۃ العنکبوت کی پہلی سے تیسری آیت تک دیکھیے، کہ لوگوں نے ہم نے ایسا سمجھ رکھا ہے کہ
वो कह रहे कि यकुल आमन ना, कि ये कहेंगे कि हम ईमान ले आए, हाँ वह हम ला युफ्तनून, ईमान ले आए ये कहने पर उनको छोड़ दिया जाएगा और उनको फितने में या आजमाइश में मुब्तला नहीं किया जाएगा। क्या लोग ऐसा समझ रहे हैं? हाँ, इसका क्या मतलब? ये इस्तीफा में इनकारी है, आगे के जुमले से सियाक से भी जाहिर हो रहा है कि हमने ला इलाहा इल्लल्लाह कह दिया या ये कहा कि हम ईमान ले आए, इतना काफ़ी नहीं है जन्नत में जाने के लिए, अल्लाह के यहाँ कबूल किए जाने के लिए, फितने में आजमाइश में डाला जाएगा। तो उस वक्त जो है अंदर और बाहर से आप ईमान पर टिके हैं, इसका मतलब आप पक्के सच्चे हैं, वरना सच्चे नहीं हैं, आपका ईमान सच्चा नहीं है। आगे अल्लाह ने फरमाया आयत में, वलकद फतनल्लदीना मिन क़ब्लिहिम फलायअलमन्नल्लाहुल्लदीना सदक़ू वलायअलमन्नल्काज़िबीन, कि हमने तुमसे पहले के लोगों को आजमाया, इम्तिहान और फितने में डाला, हाँ, तो लिहाजा अल्लाह ज़रूर ब ज़रूर ज़ाहिर कर देना चाहता है इल्म के एतबार से कि कौन से लोग, किन लोगों ने सच कहा और कौन झूठे हैं। कौन ये कह रहा है कि मैं ईमान वाला हूँ तो सच्चा है, कौन ईमान वाला अपने आप को कहते हुए झूठा है, ये वाजे होगा। कैसे वाजे होगा? ये इम्तिहान के वक्त पता चलता है। आम हालात में सब बोलते हैं कि मैं अल्लाह के रसूल को, अल्लाह को मानता हूँ, लेकिन जब अल्लाह के रसूल की बात और इमाम की बात टकराती है, अल्लाह के रसूल की बात और हमारी ख्वाहिशात टकराती हैं, अल्लाह के रसूल की बात और हमारे बाप दादा की बात टकराती है, तो वहाँ देखना देखा कि आज बंदा क्या मानता है। अगर बाप दादा की माना, इमाम की माना, रसूल की बात को टाल दिया, उसमें तावील कर दी, तो फिर वो सच्चा नहीं है, रसूल को रसूल नहीं मान रहा है या बड़ापन नहीं दे रहा है, झूठ बोल रहा है वो कि मैं अल्लाह के रसूल से मोहब्बत करता हूँ सबसे ज़्यादा मखलूक में। हाँ, तो कहा कि यकीनन अल्लाह ताला उन्हें भी जान लेगा जो सच कहते हैं और उन्हें भी मालूम कर लेगा जो झूठे हैं। अल्लाह जानता है, लेकिन हुज्जत पूरी करने के एतबार से ये वाजे करना चाहता है। इसी तरह बुखारी मुस्लिम में हज़रत मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की एक हदीस है, लंबा वाक़िया है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रसूलुल्लाह सल्लम को ढूंढते ढूंढते एक बाग में पहुँचे और वहाँ जो है आपसे मुलाकात की। आपने उनसे कहा कि मा मिन अहदिन यशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह सिदकम मिन कल्बिही इल्ला हर्रमहुल्लाहु अलन नार। इसी हदीस में ये बात है कि इस बाग के बाहर जाके लोगों को ये बता दो कि कोई भी आदमी हो, मामिन अहदिन, कोई भी हो, यशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, जो गवाही देता हो कि अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं है, जो गवाही देता हो। देखिए, एक है ज़बान से कहना कौल हुआ, एक अभी मैंने बताया इल्म, जो इल्म रखता है मर जाए जन्नत में जाएगा, और ये गवाही है। गवाही कैसे होती है? एक आदमी गवाही कैसे देता है? हाँ जी, ज़बान से देता है। जिस बात को वो कह रहा है कि मैं इस बात की गवाही दे रहा हूँ, उस बात को दिल में सच मानता है ना। तो गवाही में एक बात को दिल से मानकर ज़बान से बयान करने को कहते हैं। कभी कभी अमल से भी गवाही होती है। हाँ, तो इसमें दोनों बात आ गई। अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि जो भी शख्स हो, अगर वो ला इलाहा इल्लल्लाह की गवाही देता है और मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की गवाही देता है, इन्हीं दोनों को मिला के हम शहादत हैं, दो शहादत दो गवाहियां कहते हैं, जो इन दो बातों की गवाही दे, कैसे देवे? सिदकम मिन कल्बिही, अपने दिल की सच्चाई के साथ, यानी दिल में सच होना चाहिए। एक आदमी जबान से गवाही का दावा कर रहा है मुनाफिकीन की तरह और दिल में नहीं है, तो उसकी बात नहीं चलेगी। ये देखिए, और मैंने बार बार आपसे शुरू में कहा कि ये जो ला इलाहा इल्लल्लाह की शर्तें हैं, किसी आलिम ने अपने दिमाग से नहीं निकाली, ये अल्लाह के रसूल और कुरान बयान कर रहे हैं। हाँ, कहा कि जो शख्स इन दोनों चीज़ों की गवाही दे अपने दिल की सच्चाई के साथ, इल्ला हर्रमहुल्लाहु अलन नार, बतो अल्लाह ताला उसको जहन्नम पर हराम कर देगा। यानी शहादतैन अगर किसी ने इख्तियार की सही ढंग से, मुँह से भी और दिल से भी पक्का सच्चा अंदाज में, तो शहादतैन उसे जहन्नम में जाने से, जहन्नम की आग से महफूज रखेंगी। ये उसकी फजीलत भी हुई। हाँ, ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस तरीके से सच्चाई को ला इलाहा इल्लल्लाह की एक शर्त के तौर पर पेश किया है। अभी तीन शर्तें बाकी हैं और वक्त ज़्यादा हो गया है। मुझे महसूस हुआ दरमियान से कुछ लोग शायद थके हैं, आज जुमा का खुतबा भी हुआ है, लिहाजा मैं जो कुछ पेश किया गया उसी पर इक्तफा करता हूँ। मैं आप हजरात से एक सवाल करना चाहता हूँ जो हाजरीन हैं, क्या आप लोगों को इस दर्स से ये महसूस हो रहा है कि इसकी अहमियत है, हमें सीखना चाहिए और इससे कुछ फ़ायदा हो रहा है? क्लियर बोलिए। हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। मैंने सवाल इसलिए नहीं किया कि ये ऐसा है नहीं, मैंने इसलिए किया
कि मैं जो कोशिश कर रहा हूँ वो आप लोग उसको अगर समझ कर उसको कबूल कर रहे हैं तो मुझे बहुत खुशी होगी और उम्मीद होगी कि अल्लाह रब्बुल आलमीन इसके ज़रिए से हमको और आपको दुनिया और आखिरत का फ़ायदा देगा। अल्लाह ताला इसे कबूल फरमाए और जो कुछ हम पढ़ रहे हैं जो बहुत बुनियादी और अहम चीज़ है रब्बुल आलमीन इसकी बरकतों से हमें महरूम ना फरमाए। हमने बयान किया या सुना दोनों सूरतों में इसको हमारे लिए हसनात और नेकी का ज़रिया बनाए और हमें इस बात की तौफीक दे कि हमारे वो भाई जो इन दुरूस से जो बहुत ज़रूरी हैं दुनिया और आखरत में कामयाबी के लिए इन दुरूस से महरूम हैं हम उन तक इन बातों को पहुँचा सकें। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें खैर की तौफीक दे, शर मुसीबत परेशानियों से और हर किस्म के अज़ाब से बचाए रखे। वा आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु अला नबी محمد।